इधर से ऑफ रोडिंग चालू। मुझे तो हिमालयाज़ में चला रहा हूँ ऐसा लग रहा है। फॉग है, बारिश है, लैंडस्लाइड और ऑफ रोड एडवेंचर। वरची झाडे ना ही तोडायला पाहिजे, कारण अशी उत्तम रस्त्यावर आली ना. मला वाटलं everything is getting charged over here. This is actually kind of लाइटिंग फॉर माई वीडियो। अभी रात को शूट करूँगा तो वो थोड़ा काम आता है, सो इसलिए उसको रखा है। प्लस गांव में लाइट भी कभी कभी जाती है, सो दोनों काम हो जाते हैं। पर मेरे साथ मैक्स रहने वाला है, सो ये लॉग में बहुत ज़्यादा मैक्स दिखेगा। यस, इफ़ यू आर डॉग पर्सन सो यू आर डेफिनेटली गोइंग टू लव दिस वीडियो। एंड यहाँ पे मैक्स का बॉल पड़ा हुआ है, ये उसके बैग में जाएगा। बाय द वे दिस इज़ मैक्स का फूड। इसके अंदर ये देखो ये सब पड़ा हुआ है। दिस बोन, ये टाइम पास करता है तो उसको बोन लगता है। This pedigree gravy and this is N&D food. So this will be going in the car. मैक्स का भी अलग से बैग पैक हो चुका है। उसके अंदर उसका टॉवेल, उसका मेडिसिन, उसका रेनकोट, उसका क्या पता नहीं क्या क्या, जैसा अपना पैक होता है वैसे सब उसका पैक हो गया है एक्चुअली। कॉफ़ी तो बन गई। आई विल टेक दिस प्रोटीन बार्स एज वेल। ये दो मैं कार में रखूँगा, बाकी सब स्टॉप। ऑल्सो कैरिंग दिस लो फैट मिल्क विथ मी एंड दिस प्रोटीन बार। दिस इज़ एक्चुअली फ़िल्टर कॉफ़ी डिकॉक्शन। बहुत ही अच्छा है जिसको फ़िल्टर कॉफ़ी पसंद है। मुझे तो बहुत पसंद है। अभी मेरा सब हो गया है, इसको ये जाएगा बर्तन घिसने के लिए। सो दिस इज़ एक्चुअली अ वाटर बॉटल फॉर मैक्स। एक्चुअली ये प्रेस करने के बाद इधर पानी आता है, मैं आपको दिखा दो। सो ही कैन लीक थ्रू दिस एंड जब नहीं चाहिए ये छोड़ा तो पानी वापस अंदर भी जाता है। बहुत ही हैंडी चीज़ है, बहुत ही यूज़फुल है दोज हु ट्रैवल विद देयर डॉग्स फ्रिक्वेंटली। पेट्रोल पंप पे भी इतना लाइन है कि अभी यहाँ पे आधा एक घंटा तो जाने वाला है और हाईवे तो पूरा पैक है। और एक कप भी इसमें नहीं फिट बैठता, पता नहीं किस काम का है। आई जस्ट चेक द मैप और पुणे पहुँचने के लिए 3 घंटा बता रहा है। पता नहीं कब पहुँचेंगे और उधर कब पहुँचेंगे, बिकॉज यहाँ से गाँव पहुँचने के लिए कुछ 12-13 घंटा लगता है और यही पुणे पहुँचने के लिए 3 घंटा बोल रहा है। मतलब सुबह होने वाली है, बिकॉज 3 तो ऑलरेडी बज चुका है। मतलब 6 बजे तक हम पुणे में रहेंगे और उसके आगे 10-12 घंटा। बहुत ही लंबा ड्राइव होने वाला है। पेट्रोल में ये सब पूरा ट्रैफिक पीछे लाइन लगा हुआ है। लकीली हम बहुत जल्दी पहुंच गए यहाँ पे। मुझे तो लगा था 1-आधा घंटा तो जाएगा पेट्रोल पंप पे, बट अभी पुणे बाकी है। पुणे का एक बार निकल गया तो आगे फटाफट जा सकते हैं, बट ये टाइम पे कोल्हापुर सातारा तक पहुँचना चाहिए था हमें, बट लेट हो गया अभी।
2 बजे निकले थे, अभी 7 बजे बानेर पहुँचे, पुणे पहुँचे, मतलब 4 घंटा 2 से 4 घंटा लगा पुणे पहुँचने के लिए, जबकि नॉर्मली मुझे 2 या 2.5 आवर काफ़ी होता है। तो अगर आपको राजमाची पॉइंट पता रहेगा तो राजमाची पॉइंट से लेके लोनावला में एंटर करते हैं, ओल्ड रोड से बोल रहा हूँ, तो वहाँ से पूरा जैम था। तो कुछ आधे 45 मिनट्स के लिए मैं वहीं पे था, मतलब इतनी वाट लगी थी यार, पता नहीं क्या हो रहा था। नींद तो भाई इतनी आ रही थी, मतलब मुझे सामने का जो ब्रिज है ना वो टोल नाका दिख रहा था, और सामने वाले गाड़ी का टेल लाइट मतलब वो बैरियर दिख रहे थे। मैं तो एक बार वो टेल लाइट को देख के बैरियर समझ के ब्रेक भी लगा दिया था, बहुत अच्छा खासा ब्रेक लगा दिया था। अच्छा हुआ कि आगे पीछे कोई था नहीं गाड़ी वाला, तो कुछ नहीं किया भाई। नेक्स्ट टोल प्लाजा के बाजू में एक फूड प्लाजा लगता है, तो वहीं पे गाड़ी रुका दिया और रेड बुल किया। अभी रेड बुल पीऊँगा, फिर आगे का जर्नी कंटिन्यू करूँगा। 7 बज चुके हैं और मुझे पहुँचने के लिए और 8 घंटा लगेगा, मतलब शाम के 5-6 तो फिक्स है। बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है बॉस, क्योंकि कल गणपति आए, सब लोग अभी निकल रहे हैं। Action. Te vas a la casa. ये डाइवर्जन आया नहीं कि ट्रैफिक चालू, पिछले 8 घंटे से वही चल रहा है। अभी 9:30 हो रहा है और अभी तक सातारा भी नहीं आया। पता नहीं अभी कितना और टाइम लगेगा, या फिर कल सुबह पहुँचेंगे पता नहीं। बट बहुत गंदा ट्रैफिक है। हर एक जो भी ब्रिज है अंडर कंस्ट्रक्शन, उसके नीचे हर एक ये ट्रैफिक मिलते जा रहा है, और शायद कोल्हापुर तक ऐसे ही चलता रहेगा, पता नहीं। फाइनली लड़ते झगड़ते हुए 9-10 घंटे के बाद मैं मेरे जगह पे पहुंच गया, जहाँ पे मैं हमेशा आना चाहता हूँ, हमेशा रुकता हूँ। दैट इज़ सातारा घाट, जहाँ से बहुत बार बताया मैंने, पूरा सातारा दिखता है। बहुत अच्छा लगता है यहाँ से देखने के लिए, स्पेशली जहाँ से वहाँ से सनराइज़ होता है तब, क्योंकि वो सारा पार्ट येलोइश और ऑरेंजिश हो जाता है। बाय द वे माय कार इज़ ऑल्सो लुकिंग गुड। ये देखो, ये डस्ट जो मुझे बहुत अच्छा लगता है, बट इसका एक ड्रॉबैक है कि ये कैमरे के ऊपर भी आ जाता है, जिसको साफ़ करना पड़ता है, वरना रिवर्स लेते वक्त प्रॉब्लम होता है। तो ये बार बार साफ़ करते रहो। थोड़ा सा रुका था ये देखने के लिए, बहुत ही प्लेजेंट एनवायरनमेंट है। थोड़ा पसीना भी आ रहा है, बट दैट्स ओके। अभी तो बस सुबह के 10:30 ही बजे है। जैसे जैसे सूरज ऊपर जाता रहेगा, गर्मी बढ़ती रहेगी। भाई देखो, स्काई एकदम क्लियर है। आई विश मैं यहाँ से टाइम लैप्स ले पाता, बट टाइम नहीं है, बिकॉज मैक्स जाना पड़ेगा। इतन लुक एट इट, मैक्स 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 सेकंड चलो। थोड़े फ़ोटोज़ भी लिए मैंने, अभी वो इंस्टाग्राम पे देखने मिलेंगे। अभी निकलते, नेक्स्ट अंबोली घाट में रुकेंगे। क्या मस्त क्लाइमेट है बाहर का, पूरा बादल आ गया, लग रहा है बारिश आने वाला है थोड़ी देर में। एंड 25 डिग्री सेल्सियस इज क्वाइट प्लेजेंट। मैक्स भी सो गया। एक्चुअली टोल फ्री पास, जिससे टोल माफ़ हो जाता है, टोल फ्री हो जाता है फॉर गणेश चतुर्थी। मुंबई से लेके अभी तक तो सब टोल फ्री हो चुके हैं। अभी देखते हैं इसको देख के होता है या नहीं, बिकॉज कभी का ये जब
महाराष्ट्र क्रॉस करते तो शायद नहीं होगा, बट अभी टाइम है उसके लिए, तभी देखते होता है कि नहीं। बेसिकली ये हम हर एक गणपति फेस्टिवल में निकलता है। नियरेस्ट RTO में जाके आपको कलेक्ट करना पड़ता है। इसके लिए डॉक्यूमेंट आधार कार्ड नहीं, PUC, लाइसेंस और RC बुक का ज़ेरॉक्स, बस ये तीन, और इंश्योरेंस, ये 3-4 चीज़ रहेगी आपकी, क्लियर रहेगी कार की तो मिल जाएगा। चल गया, फ्री हो गया। जितने भी डोल मिले सब फ्री हो गए अभी तक। जस्ट हैड लंच, अभी मैक्स का खाना पीना देखना है। उसने कुछ भी नहीं खाया जब से हम निकले, सोया भी नहीं है ठीक से, पता नहीं जब ट्रैवल करते तो खाता ही नहीं है। ये देखो कोगनोली टोल प्लाजा। नाउ वी आर एंटरिंग कर्नाटका। सो अभी देखते हैं यहाँ पे वो पास चलता है कि नहीं। नाही चालत 70 काय बोलतो, नाही चालत कर्नाटकमध्ये, नाही चालत। सो अभी ये पास जैसे आप कर्नाटक में एंटर करते हो, लास्ट टोल प्लाजा, यहाँ पे आने का उधर नहीं चलता अभी ये। My fuel level was on reserve and 40 लीटर में टोटल चली है 464, मतलब टोटल 500 जा सकती है। तो कैलकुलेट कर लो, 40 लीटर में 500 किलोमीटर उतना एवरेज देती है, मतलब 10-12 किलोमीटर पर लीटर का एवरेज देती रहेगी। और ये अभी फ्यूल अप कर रहा है। सो फाइनली आफ्टर 15 आवर्स वी आर इन आंबोली घाट, प्रॉपरली पहुंच गए हैं। बिकॉज नको चिकल है, ऐसे तो 8-9 घंटा लगते हैं मैक्स, बट ट्रैफिक की वजह से आज तो बहुत पूरी वाट लगी। और वेदर देख रहे हो यहाँ पे, आई एम श्योर मेरे पीछे आप देख ही सकोगे, पूरा फॉग भरा हुआ है। अभी आगे जाके कुछ 1-1.5 घंटा लगेगा मुझे घर पहुँचने के लिए, बट अब वेदर तो देखो, बहुत आंबोली का यही मज़ा है। मुझे नहीं लगता मैं अभी आंबोली घाट में रुक पाऊँगा, बिकॉज कुछ दिखेगा नहीं, ऐसे ही फॉग दिखेगा वाइट, तो रुकने का कुछ मतलब नहीं है। बट हाँ, लैंडस्लाइड हुआ था आंबोली घाट में, जो अभी क्लियर हो चुका है। तो यहाँ पे लैंडस्लाइड हुआ था लास्ट टाइम, बट अभी ठीक है, ये सब बांध के रखा है। वो मतलब आधा रोड ही गिर गया है। मंकीज, माकडानं पण पूरा रोड ही गिर गया है, पूरा रोडच पडला होता। अभी ट्रैफिक तो चालू है, बट सिर्फ बस है सारे, शायद ट्रक को अलाउ नहीं है।
और जहाँ पे भी हुआ वहाँ पे मेन वाटरफॉल था, जहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है, बहुत ज़्यादा लोग रहते हैं। So, पता नहीं वो कब गिरा, बट अभी सब नॉर्मल है। ये देखो फॉग भी गायब हो गया, सिर्फ ऊपर वही पार्ट में फॉग रहता है, यहाँ पे सब क्लियर है। आ गए मेरे गांव फाइनली। और सबसे खूबसूरत चीज़ मेरे गांव के बारे में ये, और वो फॉग। आगे और भी बहुत कुछ है, चलो दिखाता हूँ आपको। इथे गुरु आणतात ना चरायला, तो पडले झाड. अरे इथून बघूया Please काय. fasten your seat belt. अभी गिरा आई थिंक, बट देखना पड़ेगा यहाँ से जा सकता है नहीं। ये पूरा लैंडस्लाइड हो गया। हो जाइल गाड़ी। अभी ये साइड से निकालना पड़ेगा एकदम, बट ये घिस घिस के जाएगा। फॉग और ये लँडस्लाईड आताच झाली काय? काटे असतील। उंच टाकलेलं आहे. आण बघूया. ऐसे ऑफ रोडिंग चालू, मैं तो हिमालयाज़ में चला रहा हूँ ऐसा लग रहा है। मुक्तिनाथ की याद कि नेपाल। अगर आपने वीडियो नहीं देखा अभी तक मेरा मुक्तिनाथ वाला, तो लिस्ट में रहेगा, जाके एक बार चेकआउट करना। मेरा मन तो था नेक्स्ट जोन को ऐसे ऑफ रोडिंग पे लाने का, आज पूरा भी हो गया। व्हाट्सअप गाइस, इज अनदर डे, गणपति वाला दिन एक्चुअली। तो कल रात वो डेंजरस रोड से निकलने के लिए बहुत फट गई थी मेरी, बिकॉज जैसे मैंने आपको दिखाया लैंडस्लाइड हो रहा था, बहुत बहुत बड़े पत्थर गिर रहे थे, रोड भी अच्छा नहीं था। उसके बाद तो मेरा कैमरा का बैटरी डेड हो गया, तो उसके बाद मैंने कैमरा जो बंद किया, सीधा घर पे आया, सोया और अब भी उठा हूँ, गणपति नीचे बैठ गया। सो ये लोग ख़त्म करने का टाइम आ गया है। सो आज के लिए बस इतना ही था। आई एम श्योर आपको बहुत मज़ा आ रहेगा कोवन का या दूसरा साइड देखो, बिकॉज हरियाली था, ये सब तो था, बट उसमें एक एडवेंचर भी था, लैंडस्लाइड था, गणपति है। सो इफ़ यू लाइक दिस वीडियो, डू हिट अ लाइक बटन एंड डू कमेंट डाउन बिलो। अगर आप भी इसी रीजन से, इसी एरिया से बिलोंग करते हो, तो फिर वी कैन शेयर आवर थॉट्स। नेक्स्ट ब्लॉग भी मेरे गाँव से आने वाला, आई एम श्योर यू लाइक दैट ऑल्सो। सो स्टे ट्यून फॉर दैट। तब तक आप ये सीनरी एंजॉय करो। Max, yeah, Max, yeah, yeah. ये स्ट्रेस की वजह से उस पर चढ़ नहीं पा रहा हूँ। मेरे डॉग को कुछ इश्यू है, मैं भी अगर ऐसा गैप रहेगा तो चढ़ नहीं पाते। मैक्स, अच्छा ठीक है चल।